हेलो सोनी जी, आपके चाहने वाले, आपसे मोहब्बत करने वाले मोनू जी का कॉल आया है। सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो सोनी जी, और आप कहाँ पर बिज़ी हैं? कृपया करके मोनू भाई का फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। बहुत ही देर से आपको कॉल कर रहे हैं सोनू जी। सोनी जी, सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। आपको हमको मोनू जी को पता है आप बिज़ी हैं, पर 1 मिनट का समय निकाल लीजिए और मोनू जी से बात कर लीजिए। मोनू जी बहुत ही बेसब्री से आपकी कॉल रिसीव करने का वेट कर रहे हैं। सो कृपया करके फ़ोन उठाइए सोनी जी और बात कीजिए। ओनली 1 मिनट का समय निकाल लीजिए सोनी जी। प्लीज़ पिक अप द कॉल सोनू जी। मोनू भाई का फ़ोन उठाइए और बात कीजिए।